तूफान तेज हो गया गाइस। इतना ठंड है कि सांस में, लंग्स में लग रहा है कैसा हो रहा है। आ गया है एक आपद। बर्फ का टाइम में देखिए बाहर तूफान बवंडर जैसा क्या आया है, पूरा तूफान का स्टॉर्म आया, स्नो स्टॉर्म। उसके ऊपर से पानी ख़त्म हो गया घर पे, तो लेने जा रहा हूँ। पैदल जाऊंगा गैस स्टेशन पे, जहाँ पे जाके पानी लेके आऊँगा, लेकिन फिर भी थोड़ा दूर है, अप्रॉक्स 10-15 मिनट्स वॉकिंग डिस्टेंस। देखिए क्या रास्ता सामने कुछ दिख ही नहीं रहा है, ऐसा मतलब सिचुएशन है। तो पैर भी स्लिप खा रहा है, रोड क्रॉस करना होगा। तो रोड क्रॉस करके थोड़ा दूर जाना पड़ेगा हम लोगों को, तो उसके बाद जाके मिलेगा। अब ऐसे एसेंशियल सामान है कि वेट कैसे कर सकते हैं, हम तीनों आदमी रहते हैं, संभल के। अभी मेरा दोस्त गिर जाता, संभाल के सामने दिखने प्रॉब्लम है, सनग्लास लेना होगा सर। अरे बाप रे, तो भी बर्फ के अंदर गिर गया है। और दिक्कत यह होता है कि गाड़ियों का ब्रेक भी नहीं लगेगा, अगर कोई सामने आ गया तो मार देगा। मेरा भी गाड़ी में सेम प्रॉब्लम, सेम सामान जितना भी वही आ रहा है। अब सोचना होगा कि आगे कैसे जाओ। आँख में पूरा बर्फ आ रहा है मेरा। सर इधर से जाओगे या इधर? नहीं, फुटपाथ। ओके सर, फुटपाथ। बर्फ देखिए क्या हो गया, जल्दी पहुंचना होगा। अब सिचुएशन ऐसा आ गया है, तो करूँ क्या, नीचे से भी नहीं जा सकता, इतना स्लिपरी है कि गाड़ी का पहिया स्लिप करेगा। और फुटपाथ से देखिए क्या हालत है। हालत खराब होने लगना स्टार्ट हो गया है, ब्रीथिंग में दिक्कत आ रहा है, अभी इतना ठंड है कि सांस में, लंग्स में लग रहा है कैसा हो रहा है। अभी भी जाना होगा, वो है उतना तक। ओह मैन, अब कैसे जाऊँ सामने? सावधान, सुलग जाओ, मैं देखता हूँ। चलो, क्या होगा पता नहीं, बर्फ पूरा घर खींच गया है। ऑलमोस्ट आ गया है, वो धीरे जाने वाला हूँ। इतना था रास्ता में, बहुत लगने लगा है। ऑलमोस्ट आ गए, 3 सेकंड बाकी है, 0 सेकंड दौड़ना पड़ रहा है। ग्रीन लाइट हो गया है, जल्दी अब आ गए हैं फाइनली। पता नहीं क्या हो गया है, शायद ज़्यादा ठंड के लिए वीडियो नहीं बना था। तूफान तेज़ हो गया गाइस, बहुत तेज़ हो गया, अभी पहले से भी ज़्यादा। अब घर लौटना होगा, पानी का झमेला मिट गया, पानी ले लिया हम लोग ने, अब घर जाना होगा। गाइस कम ऑन गाइस, देखिए हालत देखिए कैसा हो गया, हर जगह में बस बर्फ ही बर्फ। ये सब चक्कर में तबीयत ना खराब हो जाए मेरा। देखा
285 क्रैशेस, वो भी 2 बजे के पहले। अभी कितना होगा क्या पता मैन। हम लोग इधर से अभी गुजरे, लेकिन वो मिट गया, जो निशान था पैर का वो मिट गया। मतलब किस लेवल पे तुषारपात हो रहा है, किस लेवल से बर्फ़ गिर रहा है, आप समझ सकते होंगे। नदी जब सूख जाता है ना, तो सूखने के बाद जैसा हालत होता है वैसा पूरा हो गया बर्फ़ पे। ओह माय गॉड, पूरा थक गया हूँ। मतलब जितना भी आगे जा रहा हूँ पैर घुस रहा है अंदर, आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ। क्या कसरत हो रहा है मैन। और मेरे से ना हो रहा है, और 2 मिनट कम। ऐसा लग रहा है कि हाफ जैसा लग रहा है, इतना टेम्परेचर लो है, ह्यूमिडिटी भी थोड़ा कम है, तो सांस लेने में भी दिक्कत आ रहा है। चलिए दोस्तों, आ गए और सीधा ऊपर। फाइनली घर आ चुका हूँ, घर जाने वाला हूँ आज के लिए। बस इतना ही, और भी ब्लॉग में बनाते जाऊँगा और अपलोड करते जाऊँगा। तब तक सही रहिए।